तो वी वेलकम यू टू विद इन द लाइफ पॉडकास्ट सीरीज और वॉट एवर. दिस इज आवर 28th एपिसोड ऑफ दिस. सो वी आर वेरी हैप्पी एंड थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस. इट विल बी अ वेरी वेरी नॉर्मल कैजुअल डिस्कशन अबाउट your profession, your hobbies, your habits, anything. So we want you to be very normal, casual, nothing, no problem. It's not an interview, it's just a table talk. And our subscribers will be happy if you try to simplify the things, you know. So her name is Harshin, and you have been a practicing psychologist since last 12 years. Yes. So that is very good. We are happy to have you with the team. So I would request you to start this podcast and express your willingness that we are not forcing you to say something. तो हमारा लोगों का ये है कि हम लोग ये चाहेंगे कि आप बताइए कि आपको साइकोलॉजी में इंटरेस्ट कहाँ से आया. फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी. यस आई एम वेरी विलिंग टू बी हियर. आई एम नॉट हियर ऑन गन पॉइंट. सो आई थिंक साइकोलॉजी में इंटरेस्ट कहाँ से आया. व्हाइल आई वाज ग्रोइंग अप यू नो हाउ वी हैव टू चूज आवर स्ट्रीम्स प्लस टू में आके कि क्या करना चाहते हो आप लाइफ में. एंड आई वाज ट्राइंग टू फिगर आउट व्हाट एम आई गुड एट. ओके I was good at a lot of things, but I didn't know what am I like really great at, right? So I decided I'm going to go into advertising, and I took up commerce as a stream. But that was something that was not appealing to me. I'm not a maths person at all, right? So during the summer break, I was just trying to figure out what am I good at. One day I was having a chat with one of my cousins, an older cousin. And randomly from some place, she was like, you know what? You are great at listening to people. I am so much older to you, but I can come to you and I can talk about things. And that's where the conversation went. So I came back home and I decided that that's what I'm going to do. I'm going to study psychology and I'm going to take it up. I want to be a therapist. Okay. So I took it as a sign and I came back. I changed my stream, and from that moment on I was clear this is something that I want to do. I love observing people. I love listening to them. I love stories, and I think that this is something that was just meant to be. It happened. So the formal psychology, you did something? Yes. MA or something? Yes, yes. I finished my schooling. I finished my graduation. I went for my MSc to UK. I came back. I practiced with Max Hospital for a while. You did it from Swansea? Yes, Swansea University. Swansea is a good university. So I specialized in abnormal and clinical psychology. Abnormal and clinical? Yes. So how do you think that psychology is, I think psychology has become a major subject these days, seeing the scenario of family structure, system and all those things. So it as a treatment is one thing, yes. As a system to improve the relationship, it is another thing. So you said, how do you differentiate between abnormal psychology and psychology? It's a very good question that you're asking, because a lot of people do get confused. So abnormal psychology or clinical psychology is something where you need the help of medication. There are certain symptoms, or we have a certain, you know, in medicine, the way we have different disorders, different diseases. Similarly, in psychiatry. Psychiatry is a field where we medically define that, okay, the patient needs the support of medication to fix the chemical imbalance that's going on in the body. Because of chemical right. To put it simply,
उस केमिकल, बिकॉज आर बॉडी इज मेड अप ऑफ केमिकल्स, देर आर लॉट ऑफ केमिकल्स इन आवर ब्रेन. So sometimes because of situations, the kind of personality we are, there's a slight imbalance in those chemicals which leads to certain symptoms which are not physical in nature. Okay, yes. Right? It can be mood disorders where somebody is feeling really low or somebody is feeling really hyper. Or anxieties. So all of these also have a chemical basis, like anything else, right? How energetic you're feeling one day is also going to depend on whether you have any deficiency in your body or, Right. Or it changes. It changes because our body is like a machine, right? So if, and there are a lot of chemicals and a lot of background work that goes on. What we do simply is we eat food, we forget about it. But that food goes through a lot of processes in our body, gets digested, gets converted into energy. All the signals, everything that we are doing right now, it's happening from our brain. That's the center. So it's a very powerful organ, and we have to take care of it. And how do we take care of it is not only physically, but also by doing certain things which are going to help us balance our emotions. That also you can control clinically? Yes. So we can also clinically control that because there are certain chemicals in the brain which are responsible for the moods that we are feeling. So you can make me always happy, you just put an injection and I will be happy? Well, that's what people do when they take drugs. Oh. Right? So they are altering the chemical chemistry in their brain which is giving them that high. So when the drug wears off, they go down. So our has to be to maintain an equilibrium. There has to be a balance. If this is the baseline, that's the best place to be. If you're above baseline, you're feeling hyper. Oh, yeah. You can't be in that state all the time because then physically your energy will drop. Right? You can't be below baseline all the time because then you're constantly feeling upset, depressed, anxious. All of those negative emotions are coming in. So the ideal place to be is a baseline, which we have to try and achieve. If needed, then there is medicine for it. If not, because all of us have different emotions, right? We can't say that anxiety is something that's going to be felt by somebody who's suffering from an anxiety disorder. All of us feel anxious at some point. A student has to go for an exam, they're going to feel nervous, they're going to feel anxiety. It's about regulating that emotion. It's about understanding it, it's about accepting it and learning how to deal with it. But people always try to say that aisi dawaiyan leke aapka phir aadat pad jayegi. Is it true? I feel ki jab aisi medication shuru hui thi, especially long years ago, right? With passing time, science is really advancing. So is medicine. If medicine is advancing, then obviously the kind of side effects these medications had, say, 2 decades ago or a decade ago, it's improving day by day. It's getting better. Aadat ho jayegi jab aap usko khud se moderate karne ki koshish karo. Okay. If you are on medication, you have to make sure you are under supervision. You are going for your reviews to your doctor as and when needed, and you're not tinkering with the medication dosage on your own. Ki aaj le li, aaj man nahi hai. You know. Well, they start treating it as a sardard ki dawa. Jaise saridon le lo agar sardard ho raha hai. Agar high pe jana hai to ye 2 tablet aur le lo. Right. To wo jab aap khud se usko karte hain, kisi bhi medicine mein karenge, to uske side effects badh jayenge. To it's similar here. It's the only difference is कि जब आपको कोई physical ailment होती है, then you can say कि मेरे पेट में दर्द हो रही है, मेरे सर में दर्द हो रही है. But जब आपको कोई psychological ailment होती है, तो उसके अंदर आप कैसे define करोगे? एक definition नहीं है. हर एक इंसान, जैसे अगर doctor के पास हम जाएंगे कि सर दर्द हो रहा है, doctor भी 10 सवाल पूछेगा किस type का सर दर्द हो रहा है, कितनी बार होता है, constant रह रहा है कि आ रहा है जा रहा है, shooting pain है. ऐसे ही विद अ साइकेट्रिक डिसऑर्डर ऑल्सो देर आर डिफरेंट वेज दैट वी कैन असेस कि आपका
मूड कैसा है और नींद आ रही है नहीं आ रही है, भूख लग रही है. तो देर आर पैरामीटर्स दैट आर डिफाइंड दैट हेल्प अस अंडरस्टैंड कि कितना रेगुलेशन का जरूरत है. तो इसमें एक बहुत साक्षी जी एक इम्पॉर्टेंट बात, सपोज एक कोई रिलेशनशिप होती है जो आपकी जो समाज में एक्सेप्टेबल रिलेशनशिप नहीं है, अगर कोई एक लड़के लड़की में है तो उसमें वो आदमी बड़ा खुश रहता है और उसका जो स्टीरियोटाइप मैरिज होती है उसमें वो आदमी दुखी रहता है. जबकि जो सोशल तरीके से अगर देखा जाए तो लड़की अच्छी है लड़का भी अच्छा है बट दे से अपने साथ वो क्लिक नहीं कर रहा है. दिस इज अ एलिमेंट विच इज इन द यंगर जनरेशन दीज डेज कि अगर माता पिता ने शादी कराई है तो उनको लगेगा कि अरे यार ये तो नहीं थी वो लड़की जो हम उनको कॉलेज में मिली थी. तो व्हाट इज द साइकोलॉजी ऑफ दिस? आई थिंक सबके साथ ऐसा नहीं होता है. अच्छा. आई फील किसी भी रिश्ते को बनाने के लिए यू नीड टू हेल्दी इंडिविजुअल्स. टू हेल्दी इंडिविजुअल्स विल मेक वन हेल्दी मैरिज और वन हेल्दी रिलेशनशिप, चाहे वो रिलेशनशिप हो किसी टाइप का या वो शादी हो. अगर दो इंसान साथ में ग्रो कर रहे हैं और उनका फोकस है कि हमें हेल्दी रहना है, आप खुद को ठीक रख सकते हैं, दूसरे को ठीक नहीं कर सकते. यूजुअली लोगों का फोकस एक रिश्ते में क्या बन जाता है कि मैं उसको कैसे ठीक करूं, उसके साथ ये प्रॉब्लम है. तो हम क्या करते हैं, आपस में अगर वो कपल बात भी कर रहा है तो एक दूसरे की कमियां निकालते हैं, जिस चीज से इरिटेशन होती है बार बार उसी को पॉइंट करते हैं. इंस्टेड ऑफ सेइंग ओके लेट्स हैव अ हेल्दी डिस्कशन, मेरा पैटर्न ये है, मैं ऐसे करती हूँ, आपका पैटर्न ये है, आप ऐसे करते हो, तो लेट्स ट्राई एंड सी कि हम इसको नेविगेट करके एक कॉमन प्लेटफॉर्म पे कैसे पहुंच सकते हैं कि हमें तकलीफ नहीं हो. हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट बात ये कही कि यू नीड टू हेल्दी इंडिविजुअल्स रादर देन वन कमेंटिंग ऑन अदर एंड देन यू आर डिस्ट्रॉइंग द होल रिलेशनशिप. राइट. क्योंकि आजकल ये बहुत बड़ी डिजीज है. बिल्कुल. और एक और डिजीज है कि बच्चों का दिमाग में ये भी आ गया कि हम शादी ही नहीं करेंगे. एक हमारे दोस्त है, हर मैरिज डॉटर इज विदाउट कोटिंग द नेम, हर डॉटर इज 32 नाउ एंड शी इज वेल क्वालिफाइड, शी इज वर्किंग इन वर्ल्ड बैंक बट एंड शी इज द ओनली चाइल्ड. ओनली चाइल्ड गर्ल चाइल्ड, वो जो चाइल्ड सिंगल वही है. तो वो कहती है कि हम शादी क्यों करेंगे, उनके बाप भी आईएएस हैं, उनकी माँ भी आईएएस हैं, तो वो हम कहती है हम शादी नहीं करेंगे. एंड दीज पीपल आर मैड आफ्टर हर मैरिज. उसको फोटो दिखाते हैं, ये करते हैं, फेंक देती है. मतलब टोटल उसको एंग्जाइटी हो जाती है इन सब. तो व्हाट इज द रीजन एंड व्हाट इज द क्योर? जो ये पेरेंट्स और बच्चों के बीच में होता है कि पेरेंट्स चाहते हैं हमारे बच्चे शादी कर लें, सेटल हो जाए, वो नेचुरल है बिकॉज उनको अपने एक्सपीरियंस से पता है टू हैव अ पार्टनर इन योर लाइफ और टू हैव अ कंपेनियन थ्रू द जर्नी ऑफ लाइफ हैज इट्स प्रोज एंड कॉन्स. उनकी कंडीशनिंग वैसे थी कि आप पैदा होते हैं, पढ़ाई करते हैं, अपनी लाइफ का कुछ बनाते हैं, शादी करते हैं, बच्चे करते हैं, बच्चों की शादी करते हैं. जिस एरा में, जिस जेनरेशन में वो बड़े हुए हैं वो उस हिसाब से सोचते हैं. जिस जेनरेशन, जैसे जैसे जेनरेशन आगे बढ़ती है वो सवाल पूछती है ऐसा क्यों. तो जब हम सवाल पूछते हैं और हम एक सर्टेन इंडिपेंडेंस गेन करते हैं लाइफ के अंदर. पहले क्या था कि पहले की जेनरेशन में लोगों के ज्यादा ज्यादा बच्चे होते थे, तो अगर किसी के 5 बच्चे हैं 8 बच्चे हैं तो उतना फोकस नहीं है कि एक बच्चा क्या कर रहा है. आजकल पेरेंट्स के एक एक दो दो बच्चे हैं. Maximum. तो उनकी पूरी लाइफ उनके आसपास रिवॉल्व करती है. तो उन पेरेंट्स का ये तरीका होता है कि हम जो भी बेस्ट कर सकते हैं, हमारा एक ही बच्चा है या दो ही बच्चे हैं, सब कुछ इनको मिल जाए, इनको वो स्ट्रगल ना देखनी पड़े जो हमने अपनी लाइफ में देखी. वेरी राइट. यही हुआ है वहाँ पे. जब हम ऐसा करते हैं तो इसके बहुत सारे, डिपेंडिंग ऑन बच्चा कैसा है, उसकी पर्सनैलिटी कैसी है, हम कैसे उसको ट्रीट कर रहे हैं, उसका एक इम्पैक्ट डिफरेंट होता है. जो इम्पैक्ट पेरेंट्स पे पड़ा होता है वाइल ग्रोइंग अप, उनकी जनरेशन अब इम्पैक्ट डिफरेंट है, तो सोचने का तरीका अलग है. करेक्ट. क्योंकि आपने अपने बच्चे को किसी चीज की कमी फील होने नहीं दी. जब आपने उसको सब कुछ दिया और आपने उसको वो प्लेटफॉर्म दिया, आप कुछ करना चाहते हैं लाइफ में, प्लीज गो अहेड, तो हमारा टाइमलाइन चेंज हो गया.
शिफ्ट हो गया. पहले उनकी जनरेशन में क्या होता था, जैसे ही अर्ली 20s आए बच्चों की शादी कर दो. और बच्चों को शायद कभी कभी ये अलाउड भी नहीं होता था कि घर में जो बड़े हैं वो उनके आगे अपने मन की बात रख सके. बड़ों ने बोल दिया ओके मान लेते हैं. अब एकदम रिवर्स हो गया है क्योंकि बच्चे कम हो गए. अब बच्चों की सुनते हैं माँ बाप. एक या दो बच्चे हैं तो हमेशा ये पूछा जाता है. पहले के पेरेंट्स कभी नहीं पूछते थे आप लंच में क्या खाओगे. आज के पेरेंट्स छोटे छोटे बच्चों से बनाए खाओ. करेक्ट. आज के पेरेंट्स बच्चों से बिना पूछे बनाए कुछ रख दे तो वो खाएंगे नहीं. और पेरेंट्स भी कहेंगे ओके नहीं खाना क्या खाना है ओके मैं ऑर्डर कर देता वो आ जाएगा खाना. तो वो एक जो सर्टन लग्जरी और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग हमारा राइज हुआ है उसके भी कुछ इम्पैक्ट्स होते हैं. कंडीशनिंग जो होती है हमारी, जो चीज़ें हम ऑब्जर्व करके सीखते हैं, जो चीज़ें हम अपने लाइफ एक्सपीरियंसेस से सीखते हैं और जो हम पे हमें बताया जाता है कि ऐसा ही होता है. तो जब ऐसा ही होता है पेरेंट्स की जनरेशन के लिए अलग था और आज की जनरेशन के लिए अलग है, वो क्लैश होगा. जब ऐसा होता है तो जो आपने जिस केस की बात करी, अगर हम उसकी बात करें तो दिस मच थिंग कि मुझे शादी नहीं करनी है. द पर्सन हैज टू रिफ्लेक्ट विद इन एंड फिगर आउट कि क्या इनहिबिशन है. क्या मुझे शादी सिर्फ इसलिए नहीं करनी है क्योंकि जो शादी की डेफिनेशन मैं आज तक सुनती आई हूं, जिस तरीके से मुझे मैंने देखा है कि मेरे पेरेंट्स के हिसाब से शादी का मतलब ये होता है, मैं वेल सेटल्ड हूं लाइफ में बट मुझे बोला जाएगा शादी कर लो सेटल हो जाओगी. हाँ तो वो तो देखती है क्योंकि मदर फादर लड़ते हैं बहुत लड़ते हैं. राइट. तो इसलिए उसके लिए शादी का जो मॉडल है सामने वो गलत है. राइट. तो इसलिए वो भागते हैं. बिल्कुल. तो अगर वो है केस तो कोई ऐसी जिंदगी क्यों चाहेगा जब वो खुश है अपनी जिंदगी में. उसको लग रहा है जब मैं ऐसे ही खुश हूं, अगर मैंने किसी से शादी कर ली और मैं भी लड़ने लग गई ऐसे ही हो जाऊंगी. करेक्ट. तो हर एक इंडिविजुअल के अलग लाइफ एक्सपीरियंसेस होते हैं, उनके रेफरेंस पॉइंट्स, उन्होंने अपने फैमिली में रिलेशनशिप्स कैसे ऑब्जर्व किए, कितने ओपन है फैमिली में कि अच्छा यू कैन. जो एक एज होती है ना जब आप जाते हो रिश्ते बनाते हो, हमारी सोसाइटी के अंदर उसको आज फिर भी ओपन है पर उसको टैबू माना जाता है. यू कांट हैव अ गर्लफ्रेंड, यू कांट हैव अ बॉयफ्रेंड. स्पेशली लड़कियों के लिए ज्यादा होता है कि नहीं बॉयफ्रेंड नहीं बनाना. अच्छा पहले स्कूल खत्म कर लो, पहले कॉलेज खत्म कर लो, फिर शादी का टाइम आता, तब तक बच्चा आगे बढ़ चुका होता है. उसको लगता है ओके आई डोंट नीड इट ओनली, मुझे अलाउड ही नहीं है, या वो छुप के करता है. अच्छा तो ये तुम्हारे जो एजुकेशन साइकोलॉजी में किया उसमें ये किस, ये बिहेवियरल साइकोलॉजी है क्या है ये, इस कहां से पढ़ा ये, और इट इज एक्सपीरियंस. दिस इज एक्सपीरियंस बिकॉज जब आप इतने लोगों से मिलते हैं और एक कॉन्फिडेंशियल सेटअप, मतलब ये कहीं किताब में नहीं पढ़ाया गया है. नहीं, काफी इसकी थ्योरीज भी है. सोशल साइकोलॉजी की थ्योरीज होती है, बिहेवियरल साइकोलॉजी की थ्योरीज होती है, पर एक थ्योरी इस पे इम्प्लीमेंट नहीं होती, कई थ्योरीज इंप्लीमेंट होती है. आई पर्सनली बिलीव कि एक इक्लेक्टिक अप्रोच, जब आप किसी भी क्लाइंट से डील कर रहे हैं एक इक्लेक्टिक अप्रोच बहुत जरूरी है बिकॉज एवरी इंडिविजुअल इज यूनिक. तो हम ये नहीं कह सकते, एटलीस्ट मैं ये मानती हूं कि एक स्कूल ऑफ थॉट या एक थ्योरी हम हर इंडिविजुअल पे अप्लाई नहीं कर सकते या हर सिचुएशन सिमिलर सिचुएशन पे अप्लाई नहीं कर सकते. बिकॉज अगर इंसानों को हम देखें, एक की शक्ल दूसरे से नहीं मिलती. सिमिलैरिटीज हो सकती हैं, सब इंसान हैं बट सब यूनिक हैं अपने एंड पे. तो इसका मतलब उनकी सोच, उनकी फीलिंग्स, वो जो अंदर से हैं वो भी अलग है, यूनिक है. तो जो उनको गाइडेंस चाहिए या जो उनको ट्रीटमेंट चाहिए, दैट हैज टू बी डिजाइंड अकॉर्डिंग टू देम. अच्छा फ्रायड से लेकर आज तक कौन सा साइकोलॉजिस्ट है जो तुमको ज्यादा इम्पैक्ट किया, क्योंकि फ्रायड हुआ, जुंग हुआ, उसके बाद जो है अब नए में वो जो कहते हैं कार्ल यास्पर्स करके कोई है, तो इन लोगों में कौन सा ऐसा मोस्ट इन्फ्लुएंशियल गुरु है तुम्हारा साइकोलॉजी में जिसको कि तुमको बहुत अच्छा लगता है? आई थिंक कि यू हैव रिटन अ बुक आल्सो ना. नो, आई डन रिसर्च. अच्छा. सो उस रिसर्च के अंदर भी माई इंस्पिरेशन वॉज यूंग, ह्यूमनिस्टिक स्कूल ऑफ थॉट. हाँ, ह्यूमनिस्टिक. यस. उसमें क्या होता है कि वी बिलीव दैट
most people are good. Humans by nature are good. Right? जब आपका वो प्रेमाइस है कि हर इंसान अच्छा है तो जजमेंट खत्म हो गई आपकी. अच्छा. हमने सबको एक प्लेटफॉर्म पे डाल दिया, हर इंसान अच्छा है. अब वो चॉइसेस क्या लेता है अपनी सिचुएशन के हिसाब से वो डिफाइन करता है कि उसकी लाइफ में क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेस आएंगे. वो चॉइसेस क्या लेता है उसमें बहुत सारे फैक्टर्स आते हैं. वो उसने क्या ऑब्जर्व किया, उसकी कंडीशनिंग क्या है, उसका वेयर ही वॉज बॉर्न, ऑल ऑफ दीज थिंग्स इम्पैक्ट अ ह्यूमन बींग. उसको लाइफ में किस तरीके के एक्सपीरियंसेस हुए, बेस्ड ऑन दैट हम सीखते हैं चीजें, वी लर्न. तो दिस इज अ ह्यूमनिस्टिक अप्रोच. यस, दिस इज एंड फ्रॉइड इज व्हाट, ह्यूमनिस्टिक नहीं है. फ्रॉइड का स्कूल ऑफ थॉट इज साइको एनालिसिस. व्हाट ही डज इज इट्स अ डिफरेंट थ्योरी जहां पे ही बिलीव्स दैट हमारा एक कॉन्शियस माइंड है, एक सबकॉन्शियस माइंड है, एक अनकॉन्शियस माइंड. अच्छा, तो ये थ्योरी इन लोगों के पास नहीं है. क्या होता है, कोई भी थ्योरी होती है हम उसके आगे से बिल्ड करते हैं और उसके अंदर हर प्रोफेशनल या हर थ्योरिस्ट अपनी सोच को अमलगमेट करता है. तो देर इज पर्सनली आई बिलीव देर आर नो ब्लैक एंड वाइट्स, क्योंकि हम सब शेड्स ऑफ ग्रे हैं. अगर एक थ्योरिस्ट ने, एक साइकियाट्रिस्ट ने, एक साइकोलॉजिस्ट ने एक चीज बोली तो उसके भी बहुत सारे शेड्स हैं, क्योंकि वो अपने पर्सपेक्टिव से कुछ बता रहा है, अपने एक्सपीरियंस से बता रहा है. सिमिलर चीज को जब कोई दूसरा इंसान देखेगा, जैसे मैंने बोला हर इंसान यूनिक है, तो जो हमारे सामने बैठा है एज अ क्लाइंट वो भी यूनिक है और जो इस तरफ ऑफ द टेबल एज अ प्रोफेशनल बैठा है, वो सेम थ्योरी भी अगर 10 प्रोफेशनल अप्लाई करेंगे अपने तरीके से करेंगे. हमारे को किसी ने बताया कि जो सार्थ है, सार्थ जो है वो सबसे ज्यादा ह्यूमनिस्टिक है, फ्री विल है, क्या क्या है. तो ये सब चीजों को मिला के पढ़ के अप्लाई करके तब ये क्लिनिकल साइकोलॉजी में आप लोग करते हैं कि yes, तो इसी को इक्लेक्टिक अप्रोच बोलते हैं कि इतनी सारी अप्रोचेस हैं ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम विद टाइम विद एडवांसमेंट विद द सोसाइटी चेंजिंग ये थ्योरीज और ज्यादा रिफाइन होती जाती हैं. इतने रिसर्चर्स हैं तो हर रिफाइनमेंट में से आपको जो क्लाइंट के लिए वर्क करेगा उस स्कूल ऑफ थॉट में से वो लेकर जब आप क्लाइंट के लिए डिजाइन करते हैं उसको इक्लेक्टिक स्कूल ऑफ थॉट कहते हैं. दैट इज वेरी गुड. तो ये जो भी चीजें हैं हम लोगों के सामने जो आ रहे हैं वो एक्चुअली जो यूज हो रहे हैं वो इक्लेक्टिक अप्रोच यूज हो रहा है. मतलब एक चीज बताइए आप, किसी का तबीयत खराब होता है तो हम बताते हैं तबीयत खराब है क्या, लेकिन क्या आप किसी भी आदमी को देख के ये बता सकते हैं कि ही नीड्स अ ट्रीटमेंट? Yes, I think that comes with experience over a period of time because certain behavior patterns are there जो अलग अलग disorders के लिए हमें पता रहता है. And with experience जब आप इतने लोगों से मिलते हैं तो आपको क्या common symptoms हैं या common behavioral patterns हैं आपको वो नजर आने लगते हैं. अच्छा, तो ये तो बड़ी कठिन चीज है. I met my friend and I saw his child. He's 6 feet long. But he was autistic. हमको समझ में नहीं आया. I thought he is a normal guy. But the way he started responding to me, हमको बहुत डर लगने लगा कि क्या करने वाला है. तो इसको भी साइको एनालिसिस से ठीक हो सकता है? नहीं, this is in the brain. It's सिर्फ chemicals नहीं होते हैं ना. Brain का एक markup भी होता है जो physical aspect है brain का. तो उसके अंदर जैसे किसी को कोई फिजिकल अगर एलिमेंट है, क्योंकि उसका एबनॉर्मल बिहेवियर है, yes. तो दैट कैन नॉट बी ट्रीटेड इफ इट इज ऑटिस्टिक. इट कैन बी मैनेज्ड. अच्छा, हम उसको मैनेज कर सकते हैं. वो स्पेक्ट्रम में ऑटिज्म स्पेक्ट्रम पे आता है, एक कितना है, कौन से सिम्टम्स हैं. तो उसका ट्रीटमेंट एज सच नहीं है, बट जितना जल्दी अर्ली इंटरवेंशन होता है उतना अच्छा है क्योंकि आप उस बच्चे को सिखा सकते हैं कि आपको अंदर से ऐसा लग रहा है, आपको मन कर रहा है कि आपको चिल्लाना है. हाउ टू रेगुलेट दैट, हाउ टू नॉट रिएक्ट टू व्हाट इज गोइंग इनसाइड. फिर उसके अंदर पेरेंट्स को भी एजुकेट किया जाता है कि अगर बच्चा ऐसे करेगा तो आपको कैसे करना है. तो वो पूरा उसका एक प्रोसेस होता है और जितनी जल्दी इंटरवेंशन बच्चे को मिल जाती है उतना अच्छा है.
मतलब इट कैन नॉट बी क्योर्ड बट इट कैन बी मैनेज्ड मैनेज्ड यस. इसके अंदर सोशल क्यूज में प्रॉब्लम आती है राइट. तो कैसे मुझे किसी से बात करनी है या क्या ऑब्जर्व करना है, बच्चा अपने अंदर रहता है तो उसको हमें सिखाना पड़ता है कि उसको अपने बाहर से सही तरीके से कनेक्ट कैसे करना है. अच्छा अर्जुन जी ये बताइए कि हाउ मच यू थिंक दैट द कल्चर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर सम बिहेवियर्स. इट कैन नॉट बी कंट्रोल, इट कैन नॉट बी क्योर्ड. कम से कल्चरल कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो साइकोलॉजी को खराब करती हैं. जैसे हम उदाहरण देते हैं, आई मीन हम लोग यहाँ जो लड़की है उस लड़की को पहले से मालूम रहता है कि वी आर अ सेकेंडरी सिटीजन एंड वी टेक प्राउड दैट. तो कल्चर भी इम्पैक्ट करता है. बिल्कुल बिल्कुल इम्पैक्ट करता है. कल्चर भी इम्पैक्ट करता है. ओवरऑल सर्टन स्टीरियोटाइप्स क्या हैं जो सिर्फ एक कंट्री में नहीं पूरी दुनिया में. जैसे अगर हम डिफ्रेंसिएशन बिटवीन जेंडर्स देखें तो ये नई बात नहीं है. धीरे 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 बेटर हो रहा है बट पहले ये माना जाता था या आज भी पेरेंट्स को ऐसा लगता है या सोसाइटी में ये बिलीव किया जाता है कि मेन कैन डू सर्टन थिंग्स, विमेन कैन डू सर्टन थिंग्स. मेन जहां पे स्पेशल चीजें आएंगी, फिजिकल चीजें आएंगी, अगर बॉय है तो उसको उसमें स्पोर्ट्स में पुश करो. पहले तो ऐसे ही होता था, बॉय है स्पोर्ट्स में खेलने जा रहा है, लड़की अच्छा आप बैठ के पढ़ो या जो भी खाना बनाओ, लिंग्विस्टिक क्रिएटिव चीजें करो, आर्ट कर लो, डांस कर लो, पेंटिंग कर लो, ऐसी चीजें करो. बट जैसे जैसे हम उस चीज को एक स्ट्रिक्ट रूल नहीं मान रहे कि ऐसा ही होता है, फैक्ट नहीं मान रहे हैं, तो धीरे धीरे वो चेंजेस आ रहे हैं. आज लड़कियों को भी स्पोर्ट्स में पुश किया जाता है. अगर हम इंडिया में भी देखें तो वुमेन्स क्रिकेट टीम बहुत अच्छा कर रही है. अलग अलग स्पोर्ट्स जो हैं उसके अंदर भी दोनों जेंडर्स को टीम बना दो ना. अगर आपको लगता है कि वो साथ में कम्पीट करने में डिसएडवांटेज पे रहेंगी बिकॉज फिजिकल डिफरेंस है, तो आपने अलग अलग टीम बना दी बट प्लेटफॉर्म तो दोनों को मिल रहा है, दोनों जेंडर्स को मिल रहा है. तो ये जो हमारे स्टीरियोटाइप्स बन जाते हैं कि लड़का ऐसा होता है, लड़की ऐसी होती है, लड़की है तो पिंक कलर का कमरा होना चाहिए, लड़का है तो ब्लू कलर का कमरा होना चाहिए, ये सब तो हमने बनाया है ना. इट्स नॉट अ कल्चर के इस इम्पैक्ट को हम लोग कुछ मॉडरेट कर सकते हैं. बिल्कुल मॉडरेट कर सकते हैं क्योंकि एक है, हम ऐसे देखते हैं, एक हमारा छोटा सर्कल होता है, फिर वो सर्कल बड़ा होता जाता है. जितना बड़ा सर्कल है सेंटर में जो इंसान है उतना कम इम्पैक्ट होगा. तो उसका पहला सर्कल क्या है, बच्चा पैदा होता है अपनी फैमिली में, पेरेंट्स के साथ पैदा होता है, तो जो पेरेंट्स की सोच होगी वो सबसे ज्यादा इम्पैक्ट करेगी राइट. चाहे पॉजिटिव चाहे नेगेटिव, उसका बिलीफ सिस्टम जो है वहां से शुरू होता है. फिर वो बिलीफ सिस्टम धीरे धीरे बड़ा होता है, बच्चा स्कूल जाता है तो अपने फ्रेंड्स टीचर्स उनका क्या बिलीफ सिस्टम है, पढ़ाई क्या हो रही है, फिर एट अ वर्ल्ड लेवल क्या क्या चीजें एग्जिस्ट करती हैं जो चाहे उसके घर में नहीं हो रहा होगा बट बाहर जाके शायद वो फेस करे. तो वो सब चीजें इम्पैक्ट करती हैं, हमारी पर्सनालिटी को शेप करती हैं. तो हम लोग जैसे कई थेरेपीज हैं, एक कॉग्निटिव थेरेपी है. हाँ जी. वो क्या है? सो CBT कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी जो है, इट्स अ स्कूल ऑफ थॉट जिसके अंदर हम एक स्ट्रक्चर दे देते हैं. हम ये मानते हैं कॉग्निशन मतलब सोच, राइट, बिहेवियर मतलब जैसे हम बिहेव कर रहे हैं. तो इसके अंदर है हमारी थॉट्स, हमारी फीलिंग्स और हमारे एक्शंस. क्या आपको लगता है थॉट्स और फीलिंग्स सेम होते हैं कि अलग अलग होते हैं? सेम होते हैं. ओके, मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ. मान लीजिए यू स्टार्ट टू फील हंग्री, इज दैट अ थॉट और अ फीलिंग? इट इज अ फीलिंग. इट इज अ फीलिंग. आई एम फीलिंग हंग्री, यू कैन फील इट इन योर स्टमक. देन यू थिंक टू योर सेल्फ, ओ इट मस्ट बी लंच टाइम, वॉट शुड आई ईट? Is that a thought or a feeling? Thought. You're thinking to yourself. दोनों अलग हो गए. हमारी फीलिंग है कि हमें भूख लग रही है. हमने सोचा हम क्या खाएं. करेक्ट. अब हमने सोच लिया ओके लंच है, उसको गर्म करके खाते हैं. हम किचन में जाते हैं, खाना गर्म करते हैं और हम खा लेते हैं. ये हमारा एक्शन हो गया. अब आपने खाना खा लिया, अब वो जो फीलिंग ऑफ हंगर थी उसका क्या हुआ? वो खत्म हो गई? नहीं, वो ट्रांसफॉर्म हो गई. अब आप सैटिस्फाइड फील कर रहे हैं. अच्छा, सैटिस्फाइड. यस, वेरी गुड. और अगर आपने बहुत सारा खाना खा लिया तो आपको फुल लगेगा, अनकंफर्टेबल लगेगा, राइट. फिर आप सोचेंगे अरे बहुत खाना खा लिया, थोड़ा चल लेते हैं. फिर आप चलेंगे, फिर
तो क्या है कि फीलिंग ऐसा नहीं है कि गायब हो जाती है, बट ट्रांसफॉर्म हो जाती है थ्रू आर एक्शंस, थ्रू आर थॉट्स. वेरी गुड. वी कैन ट्रांसफॉर्म आर फीलिंग्स. तो जब हम ये चीज समझ जाते हैं, तो ये तो एक सिंपल भूख का उदाहरण है जो सबको लगता है. दैट इज वेरी गुड एग्जांपल. इसे समझ में आया, नहीं तो ऐसे तो लगता है एक ही चीज है. राइट. तो अब इसको हम जब अपने इमोशंस रेगुलेट करना चाहें, मान लीजिए किसी को बहुत गुस्सा आता है, और जब उसको गुस्सा आता है तो उसके सारे थॉट्स नेगेटिव हो जाते हैं, वो सबको ब्लेम करता है, खुद को ब्लेम करता है, और लोगों पे गुस्सा निकालता है, चीजें फेंक रहा है, चिल्ला रहा है, लड़ाई कर रहा है, डांट रहा है. तो अब ये जो हमने एक ट्रायंगल बनाया थॉट फीलिंग एक्शन का, इसके अंदर सब कुछ जो है थॉट फीलिंग एक्शन, थॉट फीलिंग एक्शन कुछ भी पहले आ सकता है. हाँ. राइट. पहले कुछ भी आ सकता है, बट अगर हम ये समझ जाएं कि एक्शन जरूरी है फॉर मी टू बी एबल टू ट्रांसफॉर्म माय थॉट और माय फीलिंग. ठीक है. अब वो एक्शन रिएक्शन भी बदल सकता है, विच इज गोना बी अनहेल्दी. वो एक्शन इन एक्शन भी हो सकता है कि मन नहीं कर रहा, कुछ नहीं किया, पता है अच्छा ऐसा करूंगा तो मेरे लिए अच्छा है, अच्छा कल करते हैं, तो इन एक्शन है. तो अब वो फीलिंग जो है वो और नेगेटिव बढ़ती जाती है इन एक्शन और रिएक्शन में, जिसका इम्पैक्ट थॉट्स पे भी आता है, वो और नेगेटिव होने लगते हैं. सबसे आसान, हमारे पास सबसे ज्यादा कंट्रोल है अपने एक्शन पे, सबसे आसान है बदलना. भाई चल दो, उठ के चल दो, एक्सरसाइज कर लो, कहीं चले जाओ, कुछ कर. फीलिंग को बदलना सबसे मुश्किल है. अच्छा. बट अगर हम कॉन्स्टेंटली, अगर मैं आपको बोलूँ आप खुश हो जाइए, नहीं हो सकते ना, बट मैं आपको बोलूँ स्माइल कीजिए, कर लिया. अब हम स्माइल करेंगे तो ऑटोमेटिकली ब्रेन को सिग्नल जाएगा, कुछ हल्का सा इम्पैक्ट पड़ेगा फीलिंग पे. तो वो फर्क है. तो जब बेसिकली जब हम ये थॉट समझ जाते हैं कि हम अगर अपना एक्शन कंट्रोल करेंगे, तो रिगार्डलेस ऑफ हाउ आई एम फीलिंग, रिगार्डलेस ऑफ द थॉट्स दैट आई एम गेटिंग, आई स्टिल हैव द पावर टू गेट अप एंड टेक एन एक्शन which will somehow positively impact my thoughts and my feelings. तो जब कोई भी इंसान, जरूरी नहीं है उसको थेरेपी में होने की जरूरत है, जब कोई भी इंसान अपने एक्शन का कंट्रोल अपने हाथ में ले लेता है, रिगार्डलेस ऑफ मन कर रहा है कि नहीं कर रहा है. जब बच्चा स्कूल जाता है, हम उसको बोलते हैं एग्जाम आ रहा है पढ़ाई कर लो, मन नहीं है, ऑप्शन नहीं है, पढ़ाई करनी है, एग्जाम आ रहा है या होमवर्क कंप्लीट करना है, तो पेरेंट उसको ऑप्शन नहीं दे रहा है, मन है नहीं है, करना ही है, इट्स एन एक्शन. पर हम जैसे जैसे बड़े होते हैं और हम इंडिपेंडेंट होने लगते हैं, तो जो चीजें हमें पता है हमारे लिए अच्छी है, मुझे ना आज से मैं हेल्दी खाऊंगी, अच्छा आज मन नहीं कर रहा, आज मन कर रहा है मैं आइसक्रीम खा लूं कल से, या आज से मैं एक्सरसाइज शुरू करूंगी, अच्छा आज लेट हो गया कल से. राइट. तो वो एक्शन, एग्जैक्टली. अब वो एक्शन की जगह पे इनएक्शन है. तो जो मैं अपने थॉट्स और फीलिंग्स को रेगुलेट करना चाहती हूँ वो नहीं होगा, क्योंकि इनएक्शन है. तो पता है अरे मुझे कर लेना चाहिए था, आई एम फीलिंग गिल्टी नाउ, मैंने किया नहीं, या मैंने ये आइसक्रीम या जंक फूड खा लिया, अब मुझे गिल्ट फील हो रहा है, अच्छा इसीलिए मैं खुद के मन को समझाने के लिए आई विल स्टार्ट फ्रॉम टुमारो. वो टुमारो कभी आता नहीं है, और वो फीलिंग ऑफ Not being satisfied with your body or with your mind or जो भी आप लाइफ में करना चाहते हैं, persist करती है, वो persist करती है, guilt बढ़ने लगता है, self loathing बढ़ने लगती है, या फिर वो गुस्से में convert होने लगता है और हम दूसरों पे गुस्सा निकालते हैं. अच्छा, एक जो myth है कि जो अक्सर जो बोलते रहते हैं कि जैसे कोई कहता है कि जब जो आदमी जो है डिप्रेस होता है वो ज्यादा खाना खाता है और इसीलिए और मोटा हो जाता है. तो ये सही है? देखिए हम जनरलाइज नहीं कर सकते हैं. अच्छा. जब कोई डिप्रेशन से मतलब हम एक्शन की बात कर रहे हैं, वो और कोई एक्शन नहीं लेगा, खा लेगा, तो उसको हम इमोशनल ईटिंग बोलते हैं. जरूरी नहीं है ये सिर्फ डिप्रेसिव पेशेंट्स में हो, ये किसी में भी हो सकता है. स्पेशली आज के टाइम में जहाँ पर आप फोन से ऑर्डर करके आपका जो मन है मंगा सकते हैं. आई नोटिस दिस इन अ लॉट ऑफ यूथ, जहाँ पर क्योंकि हम अपने इमोशंस रेगुलेट नहीं कर रहे हैं, हम खुद से भाग रहे हैं, तो हमने पूरा दिन ऑफिस में बिताया, उसके बाद हम घर वापस आ गए, अब लग रहा है अरे मैंने तो आज बहुत मेहनत कर ली, बहुत काम कर लिया, मैं वॉक पे भी नहीं जा पाई, बट आई नीड टू ट्रीट माई सेल्फ. अब वो इमोशंस रेगुलेट करने के लिए आप
एक्शन नहीं कर रहे हो, आप फूड को यूज कर रहे हो टू फील बेटर. कि मैं जब तक अपनी फेवरेट चीज खा रही हूँ तब तक मुझे अच्छा लगेगा. तो वो एक्शन ही है लेकिन वो गलत टाइप का एक्शन है. करेक्ट. अब उसको जो है वो चाट खाने का मन, उससे बड़ा मूड अच्छा हो जाएगा. राइट. तो उसमें क्या है कि हम फूड को यूज कर रहे हैं अपने इमोशंस को रेगुलेट करने के लिए. वेरी गुड. तो उसमें भी आपका लॉस ऑफ कंट्रोल तो हो गया. हाँ. आपको जो करना चाहिए आप वो नहीं कर रहे. यू आर लुकिंग फॉर एन ऑल्टरनेट विच इज इजियर एंड इज गोइंग टू गिव यू इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन. जो हमारा टाइम जैसे जैसे बढ़ रहा है विद स्क्रीन्स विद इंटरनेट, एक चीज जो सबसे ज्यादा प्रॉब्लमैटिक हो गई है कि इंसान को इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन की आदत हो गई है. तो सब कुछ इंस्टेंट चाहिए. मुझे बुरा लग रहा है, मुझे अभी अच्छा फील करना है. अगर मुझे अभी अच्छा फील करना है तो व्हाट डू आई नीड टू गो डू? ईट समथिंग नाइस. ओके. और गो टू अ पार्टी, हैव अ ड्रिंक. राइट. बट मुझे बुरा किस बात का लग रहा था? फॉर एग्जाम्पल, मुझे बुरा ये लग रहा था कि मुझे अपना लाइफ स्टाइल ठीक करना है, एक्सरसाइज करनी है और हेल्दी होना है. मुझे फिट फील नहीं हो रहा है. बट अब बुरा लग रहा है, इस पल में मैं कैसे ठीक करूं? कुछ खा लो, कल से वॉक पे. राइट. बट जो हमें एक्चुअल में रिजल्ट चाहिए, जो एक्शन हमें करना है जिससे धीरे धीरे हमारी फीलिंग और थॉट ट्रांसफॉर्म होगा, वो है कि आप अपने लाइफस्टाइल के अंदर पॉजिटिव चेंजेस लेके आओ. एक दिन एक्सरसाइज करने से कुछ नहीं होगा. कंसिस्टेंटली उसको अपने बिहेवियर में लेके आओ. अपने फूड को रेगुलेट करो. अपने मन को शांत रख के साइड पे रखो, वो बोलता रहेगा. बट आपको अपने मन का स्लेव बनना है और डू यू वॉन्ट टू बी इन कंट्रोल ऑफ योर थॉट्स एंड फीलिंग्स? दैट्स अ चॉइस एंड इट्स अ वेरी हार्ड चॉइस. इट रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क एंड कंसिस्टेंसी. इट्स अ फिलोसॉफिकल क्वेश्चन, नॉट अ साइकोलॉजिकल क्वेश्चन. मन को कैसे कंट्रोल किया जाए तो फिलोसफी का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है. तो मनोविज्ञान, साइकोलॉजी इज ऑल्सो कॉल्ड एज मनोविज्ञान. तो जो हम जिसको मन कहते हैं, अगर हमने उसको कंट्रोल कर लिया तो हमारी काफी प्रॉब्लम्स अपने आप सेटल हो. मन सेम एज ब्रेन? यस, बिकॉज हम सोचते तो अपने ब्रेन. हिंदी में मन जो है वो ब्रेन नहीं है. राइट. चित्त है. चित्त. तो बट टेक्निकली अगर हम साइंटिफिकली देखें तो जितना भी हमारा कॉग्निशन हो रहा है वो तो ब्रेन से हो रहा है. तो हम उसको जब एक स्टडी करते हैं तो बहुत सारे लेवल्स, बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं जिसको समझना पड़ता है. सिंपल तरीके से इसको समझना चाहे, हर इंसान अलग है, हर इंसान के चैलेंजेस अलग हैं. जो चीज एक इंसान के लिए बहुत बड़ी बात है दूसरे के लिए शायद बहुत छोटी हो. बट बोथ आर वैलिड. हम डिस्काउंट नहीं कर सकते या डिसमिस नहीं कर सकते. तो अच्छा, आपके लिए कुछ चैलेंज आया कभी किसी क्लाइंट को या कभी किसी पेशेंट को ट्रीट करने में? आपको कुछ चैलेंज ऐसा आया कि आपको खुद ही गुस्सा लग गया होगा कि कैसे करें उसका, ये मान नहीं रही है, मान नहीं रहा है, तो हाउ डू यू सॉल्व दैट थिंग? आई थिंक कि ऐसा तो कभी नहीं हुआ. या बहुत खुश हो गई हो किसी को ट्रीट करके, बहुत पॉजिटिव मिला हो. ऐसे बहुत क्लाइंट्स हैं. हाँ. जो जब थेरेपी के प्रोसेस में आते हैं. हाँ. और जो भी चीजें हम डिस्कस करते हैं, जो भी सॉल्यूशंस पे रीच करते हैं, जो उनको टूल्स दिए जाते हैं, वो जेन्युइनली वापस, क्योंकि मैं तो उनके साथ हर वक्त नहीं हूँ, वो हफ्ते में एक बार मुझे एक घंटे के लिए मिल रहे हैं, हम बात कर सकते हैं. बट वापस जाके अपनी जिंदगी में वापस जाके जो भी हम टूल्स की बात कर रहे हैं, यूज तो उनको करना आसान नहीं होता किसी के लिए भी. बट जब कोई भी क्लाइंट वो जाके यूज कर पाता है टूल्स, तो मुझे खुशी होती है कि अब हम आगे बढ़ सकते हैं. जो ये चैलेंज आ रहा था, ये टूल्स यूज करके वो चीजें इनके लिए बेटर हो गई हैं, अब नेक्स्ट स्टेप क्या है? नहीं, जैसे वो एडवर्टाइजमेंट में दिखाते हैं ना, बिफोर एंड आफ्टर. इतनी मोटी थी अब इतनी पतली हो गई. तो ऐसा आप कोई बना के रखते हैं कि जिसको पेशेंट को दिखाएं कि देखिए पहले आप ऐसे थे अब ऐसे हुए? तो हमारा वो थेरेपी का प्रोसेस होता है जिसके अंदर हम यूजली रिव्यू करते हैं. जब हम कोई भी किसी के साथ भी शुरू करते हैं तो हम देखते हैं, ओके, ये आप इस प्लेटफॉर्म पे हैं, ये आपको प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं. अब आफ्टर अ पीरियड ऑफ टाइम हम उसको डिस्कस करते हैं, ओके, आपको ये इश्यूज थे, आपने ये टूल्स यूज किए, ये चीजें आप कर पाए,
उसका रिजल्ट ये है, ये चीजें आप पार्शली कर पाए, अब उनको और बेटर कैसे तो करना है। पेशेंट एक्सेप्ट करता है कि ये इम्प्रूवमेंट हुआ मेरे अंदर। एग्जैक्टली अच्छा, बिकॉज दैट इज समथिंग वेरी मिरेकुलस कि पेशेंट कभी कभी बड़ा पेशेंट रिबेलियस होता है, वो एक्सेप्ट नहीं करना चाहता है। वैसे भी होते हैं हाँ? जो रेजिस्टेंस होता हाँ, है जिनके हाँ, अंदर हाँ, हाँ. उनको सब पता है लॉजिकली, क्योंकि इंटेलिजेंट तो है हाँ. तो हम जो बात कर रहे हैं लॉजिकली हमें सब पता है हुँ. तो हम बार बार सेशन लेंगे, वो बोलेंगे हाँ आई नो, तो आई विल आस्क देम कि अच्छा इसको कॉम्बैट करने के लिए हमने ये टूल्स डिस्कस किए थे, आपने कोई भी उसमें से यूज किया? नहीं, नहीं याद नहीं था। हाँ एंड वी मेक श्योर दे राइट इट डाउन, क्योंकि हर बार तो याद नहीं रहता, तो हम टूल्स में भी ऐसे देते हैं कि आपने अच्छा ऐसा हो रहा है तो ऐसा कीजिए, और एक काम कीजिए अब आपने लिख लिया इसका फोटो खींच के अपने फोन का वॉलपेपर बना लो, अब तो दिखेगा, कैसे भूल सकते हो। तो जिसको यूज करना है वो बिना उसके भी यूज कर लेता है, जिसको नहीं करना है वो कोई ना कोई बहाना ढूंढ के उसको रिजिस्ट करता है। हाँ, ये इसीलिए तभी गुस्सा आता है लोगों पर, ऐसे पेशेंट पे गुस्सा आता है ना कि अगर आप अपने को सुधारना ही नहीं चाहते, वेर देयर इज नो विल, विल का तो कोई साइकोलॉजी में है नहीं एंगल हमारे ख्याल। सी विल का बिल्कुल एंगल है, है बिल्कुल एंगल है। व्हाई? बिकॉज़ ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम वी रियलाइज दैट अगर कोई पेशेंट खुद से आ रहा है ना आपके पास कि आई वॉन्ट टू बी बेटर, तो मुझे प्रोसेस ऑफ थेरेपी शुरू करना, आपका कारण क्या है किसी भी चीज को लाइफ में करने के लिए, अगर आपके कारण करेक्ट है ना कहीं आप उसको कर लेंगे, चाहे वो थेरेपी हो, चाहे ट्रीटमेंट हो, चाहे शादी हो, चाहे कुछ भी करियर हो, आपके रीजंस करेक्ट होने चाहिए, आपके लिए करेक्ट होने चाहिए। हाँ, क्योंकि एक सोशल स्टिग्मा भी है कि अरे वो तो पागल है, साइकोलॉजिस्ट के पास जाता है, तो उस चीज का बहुत लोग सुनते हैं। इट्स मच बेटर नाउ, व्हेन आई स्टार्टेड प्रैक्टिसिंग तब बहुत ज्यादा था, बट इवन देन आई वाज वर्किंग विद मैक्स एंड आई रियलाइज्ड कि जितना ज्यादा एक सर्टन जो एक सर्टन सोशो इकोनॉमिक बैकग्राउंड से आते हैं जहां पर उतना एजुकेशन नहीं है या अवेयरनेस नहीं है, दे वर मोर एक्सेप्टिंग ऑफ ट्रीटमेंट, राइट? उनको था कि ओके ये प्रॉब्लम आ रही है, इसका सोल्यूशन निकालना है, डॉक्टर के पास जाओ। वो स्टिग्मा अटैच नहीं कर रहे थे उतना जितना एक सर्टन अपर स्ट्राटा अटैच करता है। हाँ, बहुत करता है, करेक्ट? तो इनफैक्ट उस वक्त पे तो ऐसा भी आई हैव सीन जहां पर लोग अपने बच्चों के IQ टेस्ट कराना चाहते हैं ताकि वो पार्टीज में बता सके हमारे बच्चे का IQ इतना है। तो हर तरीके का इंसान होता है, उसके लाइफ एक्सपीरियंसेस क्या हैं, उसको अपनी जिंदगी में क्या करना है, क्या इंपॉर्टेंट है, वो उसके हिसाब से चॉइसेस लेते हैं, डिसीजंस लेते हैं। बट एज टाइम इज पासिंग बाय आई जेन्युइनली फील कि एक्सेप्टेंस बढ़ रहा है। उसका कारण एक ये भी है कि फैमिलीज छोटी होती जा रही है, न्यूक्लियर होती जा रही है, इंडिपेंडेंस बढ़ती जा रहे हैं। तो पहले जब एक जॉइंट फैमिली के अंदर इतने सारे लोग हैं छोटे से बड़ा, तो किसी से एडवाइस अगर आपको लेनी है, आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो कोई ना कोई ऐसा होगा जिसने सिमिलर चीज फेस की होगी और आपको करेक्ट पाथ दिखा पाएगा या आपकी जो उलझन है उसको सुलझा पाएगा। तो आप अपने से बड़े के पास जाते हैं, अब वो ऑप्शन नहीं है। अरे क्यों नहीं है, टीवी में सब जाके जितनी औरतें सब गुरु जी के यहाँ बैठ जाती हैं, तो वो गुरु जी के यहाँ से बैठ के अपना वो डिस्कस कर लेती हैं, उनका साइकोलॉजिस्ट तो गुरु है, राइट? तो वो भी अगेन अगर हम उसको उस तरीके से देखें, रिलीजन का पर्पस जो था, जब रिलीजन इज अ वे ऑफ लाइफ, रिलीजन रियली हैज नथिंग टू डू विद कि आप यूनिवर्स की तरफ या भगवान की तरफ या ऊपर वाले की तरफ कितना रुझान है, उससे कोई मतलब नहीं, उससे कुछ मतलब नहीं है। इतने टाइम से ये लिखा गया कि अगर आप सुबह उठेंगे, तैयार होंगे, एक सर्टन लाइफस्टाइल फॉलो करेंगे तो हेल्दी रहेंगे, राइट? तो जो आपको स्ट्रेसर्स हैं वो कंट्रोल में रहेंगे, या अगर लाइफ में कुछ ऐसा आएगा यू विल हैव द स्टैमिना टू डील विद इट, राइट? बेसिकली इट्स स्टेप बाय स्टेप लैडर ऑफ हाउ टू, व्हाट इज द बेस्ट वे टू डिजाइन योर लाइफ। बट व्हाट हैपेंस इज ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम उसको भी तो अपग्रेड करने की जरूरत है, क्योंकि जो चैलेंजेस 100 साल पहले आते थे वो आज के चैलेंजेस से बहुत डिफरेंट थे। तो वो जो सॉल्यूशंस लिखे हैं यू हैव टू यू नो काइंड ऑफ डिजाइन इट अराउंड योर लाइफ।
आपको उसका एसेंस समझना है, आपको उसको एक रूल बुक की तरह फॉलो नहीं करना है. अब वो लोग जो गुरु लोग हैं वो रूल बुक बनाते हैं कि आपने किया तो पाप लगेगा, ये लगा किया तो उसके अंदर क्या है, अब आपने उसके साथ एक रिवॉर्ड और पनिशमेंट अटैच कर दिया. रिवॉर्ड और पनिशमेंट एक बहुत अच्छा तरीका है इंसान के लिए कुछ भी सीखना. जब बच्चा छोटा होता है तो हम उसको बोलते हैं अपना खाना खत्म करो तो चॉकलेट मिलेगी. तो उसको पता है आई डोंट लाइक दीज वेजिटेबल्स बट इफ आई फिनिश इट आई एम गोइंग टू गेट अ रिवॉर्ड. तो इसके ऊपर भी हम जिंदगी कैसे जीते हैं, हमने ये क्या सीखा है अपनी लाइफ में एक्सपीरियंसेस के थ्रू, और हमारे लिए रिवॉर्ड और पनिशमेंट कितना मैटर करता है, उससे भी हमारी पर्सनालिटी बहुत शेप होती है. तो अब वो एक लार्जर लेवल पे देखा जाए, चाहे सोसाइटी आपको रिवॉर्ड पनिशमेंट दे रही है, चाहे कोई गुरु, चाहे कोई रिलीजन, चाहे आपकी फैमिली. नाउ आई हैव अ रिकमेंडेशन इफ यू परमिट दैट व्हाई डोंट यू आल्सो परफॉर्म गुरु कल्ट, साइकोलॉजिस्ट बिकमिंग अ गुरु, बिकॉज यू नो यू कैन रीड पीपल्स माइंड, दे आल्सो क्लेम टू रीड पीपल्स माइंड, सो अ गुड गुरु should be a good psychologist also. Absolutely. And there is nobody who is qualified, as qualified you, and yet a guru. So this with your permission I am saying, it is a good, because the way you are treating things, talking to me, you can be a very good guru also. So any message you want to say to our viewers, because if they want to connect with you, we are going to post your numbers and everything. So, in this era, any message for young people or people who are newly married, if you want to say something? I think one of the most important things that we need to remember, and it's something very simple, but we keep on forgetting it. It's being kind towards our own self. Yes, we have to be kind towards everyone around us, but it's equally important that we treat our own self with kindness. So be kind to yourself, and once you start doing that, you will be able to deal with a lot of things which are stressful at the moment. That is a very good message. Be kind to your own self. Yes. It's a real struggle that people have these days. So we have to be reminded. Underlined. Right. How can you be unkind to yourself? Well, when people are, you know, thinking about themselves in a negative light, I am no good, I did this again. We are constantly reprimanding ourselves and saying it must be my fault, or regretting something, or being guilty. Okay. Right. So when you are being unkind to yourself in your thought, with your emotions, you know that if I do this, I'm going to feel better. But by not doing that, you're being unkind to yourself. अगर आपको वो सेम चीज अपने किसी loved one के लिए करनी है, शायद आप एक सेकेंड नहीं सोचोगे, you will get up and you will do it because you want the best for them. Also do it for yourself, instead of expecting somebody else to do it for you. Very good. This is a magical line. ये तो हमारे लिए भी है. This is a magical line. Be kind to yourself. Very good. So Harshil ji, thank you so much for being with us. I don't want to extend your boring period, so but it was very nice and very encouraging, and people will, I will request the viewers to like, subscribe and share this podcast so that lot of people know about this wonderful lady who is a doctor and potential guru with permission. Thank you so much. I had a lovely time. Thank you.